तो आइए अब हम लोग एक नए रेलवे के मॉक टेस्ट का जो तैयारी हम लोग कर रहे थे उसके लिए एक मैराथन फिर से हो रहा है। वो आरआरबी एनटीपीसी, यूपीएसआई, एसएससी सीएचएसएल 2021 और नवोदय विद्यालय एनबीएस केंद्रीय विद्यालय का टाइपिंग टेस्ट का आयोजन किया जा रहा है। तो अब हम लोग इसके लिए तैयार हैं और कल का दिन जो 23 अगस्त 2022 है इसके लिए हम लोगों ने ये डेट निर्धारित किया है, टाइम भी निर्धारित कर दिया है। कल लगभग 23 टेस्ट होंगे, 23 लाइव टेस्ट कल ऑर्गेनाइज किया जाएगा आरकेसी के साइड पे। और आपको अपना बेस्ट देना है क्योंकि अब समय नहीं है। अब तो आरआरबी एनटीपीसी फर्स्ट शिफ्ट के जो कैंसिल हुए थे उनका तो अब टाइम सामने आ चुका है। तो प्रयास करेंगे कि कल हम लोग का और अच्छे से अच्छा तैयारी हो सके और अच्छे से हम लोग प्रिपरेशन करके टेस्ट दे सके। ठीक है, ओके। तो सुनते हैं सदगुरु। This very body is soil. My body, your body, everybody is just soil body.